Hello everyone, now I will show you my laptop. And where is my keyboard? It is ये रहा कीबोर्ड. It is ये वो कीबोर्ड जिसको मैंने कल ही देखा. और अब इसका ओपनिंग करते हैं इसकी, और अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ अभी. तो ये मैंने मंगाया अमेजोन से, मैं आपको लिंक दे दूँगा नीचे. और ये इसका वायर की क्वालिटी, यू कैन सी द क्वालिटी ऑफ वायर. इट इज़ टोटली डेड माय डियर and very good. And now main thing, this you will show it how it is पिन निकाल दी गई है for the use. ओके, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए मज़ेदार टॉपिक के साथ, प्रोडक्ट के साथ. तब तक के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें.